दीजिए, क्लच दबाइए, दबाइए क्लच पूरा, फर्स्ट गियर लगाइए, हाथ यहाँ, धीरे धीरे इस पैर को छोड़ते जाइए, क्लच को छोड़िए, सामने देखिए, थोड़ा सा मेरे साइड काटिए स्टीयरिंग, काटिए स्टीयरिंग, ऑन बजाइए, चलने दीजिए धीरे धीरे, स्पीड थोड़ी सी बढ़ाएंगे, राइट साइड का ध्यान रखेंगे, लो स्पीड लो, लेफ्ट काटो स्टीयरिंग, ऐसे घूमेगा स्टीयरिंग, चले दो, स्पीड लो धीरे धीरे, चलने दो, सीधा करो स्टीयरिंग, चलने दो। अब क्लच दबाओ, सेकंड गियर लगाओ, क्लच पूरा दबाओ, इस पैर को दबाओ पूरा, सेकंड गियर कैसे बताएं, ऐसे लेफ्ट दब के छोड़ दीजिए क्लच पूरा,